हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपका मेडिकल वाला दोस्तों। मैं फिर से आ गया हूं आपके लिए एक और वीडियो लेके। आज की वीडियो में दोस्तों मैं लाया हूं आपके लिए ऑस्टियोपेन कैप्सूल। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे इसके ढेर सारे फ़ायदों के बारे में और क्या इसको लेने के बाद में साइड इफ़ेक्ट होते हैं उनके बारे में, किस किस को ये लेनी है वो सारी इन्फॉर्मेशन हम जानेंगे। साथ ही जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिला इसको ले सकती हैं और अगर ले सकती हैं तो कितना सेफ़ है। वो सब इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में आगे जानने को मिलेगी। मैं ऐसी दवाइयों से रिलेटेड जो वीडियोस है वो बनाता रहता हूं, तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर लें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आजकल जो है ये घुटनों में दर्द की समस्या यानी जॉइंट पेन की समस्या बहुत ही ज़्यादा हो गई है और इसको जो है साइंस की भाषा में ऑस्टियोपोरोसिस बोला जाता है। इसमें क्या है कि हड्डियां खोखली हो जाती है, उनमें से कैल्शियम कम हो जाता है, उनमें जो एक ग्रीस होती है वो कम होने लगता है, कैल्शियम कम होने लगता है, जिसकी वजह से हड्डियों में कट कट की आवाज़, हड्डियों में झंझनाहट और एक बार बैठ जाए तो दोबारा से खड़ा नहीं हुआ जाता, या फिर जो है बैठने में दिक्कत आती है और एक बार बैठ जाए तो बैठे ही रह जाते हैं। तो यदि इस तरह की समस्या है, जॉइंट पेन की समस्या है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को ज़रूर से देखें। ये वीडियो आपके काफ़ी काम आने वाली है। तो आइए जानते हैं इस ऑस्टियोबोन कैप्सूल के बारे में। तो फ्रेंड इसका आप नाम देख सकते हो ऑस्टियोबोन। तो ऑस्टियो मतलब कि कैल्शियम होता है और बोन का मतलब हड्डी। तो आप समझ गए होंगे कि ये हड्डियों में कैल्शियम बनाने के लिए है। और यहाँ पे आप देख सकते हो हड्डी का भी आपको फ़ोटो मिल जाता है, बोन्स का यहाँ पे आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इसके अंदर में 10 कैप्सूल आपको मिल जाते हैं। एक बार कैप्सूल का कलर आपको दिखा देता हूँ, पैकेजिंग अंदर से किस तरह की होती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरह का इसका प्यारा सा कैप्सूल है, स्काई ब्लू कलर की पैकिंग में है। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसके बारे में। तो सबसे पहले इसकी कुछ बेसिक जानकारी की बात करें तो यहाँ पे 250 रुपये इसका MRP मिल जाता है और इस तरह की इसकी पैकिंग होती है। इसके कंपोजिशन के बारे में जाने तो इसमें कैल्सिट्रोल, कैल्शियम कार्बोनेट, जिंक, मैग्नीशियम, विटामिन K27, मिथाइल कोबालामाइन और L मिथाइल फोलेट। तो फ्रेंड ये 5-4 कॉम्बिनेशन इसके अंदर में आपको मिल जाते हैं। तो मैंने आपको बता दिया है। तो अब जानते हैं इनके फ़ायदे के बारे में कि तो फ्रेंड्स इसके अंदर में आप देख सकते हो कैल्सिट्रोल, कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम, ये सारी चीज़ें ऐड है। तो ये जो है एक तरह के कैल्शियम सोर्स है, ये हमारी हड्डियों में कैल्शियम को बढ़ाते हैं। हमारी जो हड्डियाँ उनमें कैल्शियम को प्रोवाइड कराता है, जो हमारी हड्डियां उनमें कैल्शियम की जो कमी हो जाती है उसको पूरा करता है और हड्डियों को मजबूती देते हैं। तो ये बेसिकली एक तरह का कैल्शियम है। तो इसके बाद में बात करें विटामिन K27, तो ये भी जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा काम करता है। यदि ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या है, हड्डियाँ खोखली हो जाती हैं इस परेशानी में और जो हड्डियों में बिल्कुल भी दम नहीं रहता और कट कट की आवाज़ आती है, टूटने लगती है, इस तरह की जब समस्या होती है तो उसमें K27 को दिया जाता है। K27 बहुत ही बेहतरीन दवाई है। यदि हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं या फिर हड्डियों में दर्द रहता है तो उस कंडीशन में इसको दिया जाता है। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये दोस्तों। ये हमारी बॉडी की सभी हड्डियों को मजबूत करता है, उसमें कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाता है और इसको दोस्तों K27 को जो है डायबिटीज़ के पेशेंट को भी दिया जाता है, क्योंकि डायबिटीज़ के पेशेंट को हड्डियों में दर्द रहता है, जॉइंट प्रॉब्लम होती है। तो उस कंडीशन में ये काम करता है। तो डायबिटीज़ के पेशेंट को भी दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो K27 है ये जो हार्ट वाले पेशेंट होते हैं उनको भी दिया जाता है। कई केसों में ऐसा देखा गया है कि उनको भी ये जो है दिया जाता है। इसके अलावा बात करते हैं मिथाइल कोबालामाइन और L मिथाइल फोलेट। तो L मिथाइल फोलेट ये जो है ये एक तरह से आयरन का ही एक सोर्स है। ये जो है हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है, हमारी बॉडी में ब्लड को जो है हमारी बॉडी में ब्लड की मात्रा को बढ़ाता है, खून की कमी को दूर करता है। इसके अलावा यहाँ पे मिथाइल कोबालामाइन है। तो ये दोनों ही कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दोनों ही मिलके काम करते हैं। ये बॉडी में जो है जो नसों में दिक्कत होती है, नसों में झंझनाहट और में सुन्नपन, इस तरह की परेशानी को ठीक करते हैं। ये जो है ये हमारी खून की कमी को पूरा करते हैं और जो है बॉडी में थकान, कमजोरी को दूर करते हैं, चुस्ती फुर्ती लाते हैं शरीर में। तो ये जो है एनीमिया में भी काम आते हैं। ये जो है बेसिकली L मिथाइल फोलेट ये एनीमिया में ही दिया जाता है और
एल मिथाइल फोलेट का जो है प्रेगनेंसी में भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसको प्रेग्नेंट महिलाओं को भी दे सकते हैं और कई केसों में प्रेग्नेंट महिलाओं को भी दिया जाता है ये। और इसके अलावा मिथाइल कोबालामाइन है, ये भी दे सकते हो। खून की कमी से होने वाले एनीमिया को रोकता है और हमारे शरीर में चुस्ती फुर्ती लाता है। और जो है इसके अलावा ये इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाने के लिए काम करता है। और दोस्तों ये जो है प्रोटीन का भी काम करते हैं कहीं ना। तो ये थे इसके फ़ायदे के बारे में। आइए जानते हैं इसके नुकसान के बारे में। तो इससे जो है आपको उल्टी, दस्त, चक्कर, जी मिचलाना, कब्ज बनना, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट दिखने को मिल सकते हैं। इसकी डोज की बात करें तो दोस्तों इसकी जो डोज़ है वो नॉर्मली एक टाइम दी जाती है पेशेंट को, सुबह में या शाम में। बाकी की डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका इस्तेमाल करें। डॉक्टर आपको बताएगा आपकी कंडीशन के हिसाब से कि एक टाइम लेनी है, 2 टाइम, वैसे मोस्टली एक टाइम ही इसको लिया जाता है। बाकी की डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसको लें। और प्रेग्नेंट महिलाएं, ब्रेस्ट फीडिंग वाली महिलाएं भी इसको ले सकती है, काफ़ी हद तक सेफ़ है। बट फिर भी डॉक्टर की सलाह ज़रूर से लें। जो लोग अल्कोहल का सेवन करते हैं वो इसको ना लें, और जिनको जो है हार्ट से रिलेटेड कोई परेशानी है वो इसका इस्तेमाल ना करें। अगर आपको इसका इस्तेमाल करना है तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। और ये जो कैप्सूल है आपको ईज़िली किसी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, या फिर इसी साल्ट में आप कोई और भी ले सकते हो। इन्हीं कंपोजिशन में दुनिया भर की जो मेडिसिन है वो आपको मिल जाएंगी, एक से एक अच्छे ब्रांड की, तो आप ले सकते हो। आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ऐसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।